Welcome back to my channel. हेलो चिल्ड्रन, आज हम सीखेंगे लॉन्ग ए साउंड। जब हम लेटर ए को उसका नाम बोलते हैं ए, तो उसे कहते हैं लॉन्ग ए साउंड। और ये 3 तरीके के होते हैं, ए वाई, ए आई और ए डैश ई। चलो एक एक करके सीखते हैं। सबसे पहले आता है ए वाई। जब किसी वर्ड का एंड ए वाई से होता है तो उसमें लॉन्ग ए की आवाज़ आती है। एग्जाम्पल देखते हैं, ट्र ए ट्रे। अब यहाँ ए को हमने ए बोला है, ट्र ए ट्रे। प ए पे, ड ए डे, ए हे। अब दूसरा पैटर्न है ए आई। जब वर्ड के बीच में ए आई आता है तो ये भी लॉन्ग ए बनाता है। एग्जाम्पल, र ए न रेन, प ए न ट पेंट, ट ए ल टेल, स ए ल सेल। अब नेक्स्ट है तीसरा तरीका ए डैश ई। इसे कहते हैं मैजिक ई रूल। सबसे पहले ए आता है, फिर बीच में एक कॉन्सोनेंट आता है, फिर अंत में साइलेंट ई आता है। एग्जाम्पल देखते हैं, ए प एप, ग ए म गेम, प्ल। इसको हम प्ल पढ़ेंगे, प्ल। इस पे हमने एक एल ब्लेंड पे वीडियो बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं, एल ब्लेंड पे वीडियो है। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे, प्ल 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 ए न प्लेन। नेक्स्ट, ल ए क लेक। एक बार और रिपीट करते हैं, ए वाई के, ट्र ए ट्रे, प ए पे, ड ए डे, ए हे। नेक्स्ट है ए आई, र ए न रेन, प ए न ट पेंट, ट ए ल टेल, स ए ल सेल। नेक्स्ट है ए डैश ई। मिडल में आएगा कॉन्सोनेंट और ई साइलेंट रहेगा। ए प एप, ग ए म गेम, प्ल ए न प्लेन, ल ए क लेक। तो बच्चों, आज हमने सीखा लॉन्ग ए साउंड। 3 तरीकों से आता है, ए वाई, ए आई और ए डैश ई। अब आप घर पर 3 नए वर्ड्स ढूंढिए जिनमें ए वाई, ए आई और ए डैश ई आता हो, और उनको लाउड वॉइस में बोलकर प्रैक्टिस कीजिए। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। अगली बार हम और मज़ेदार साउंड सीखेंगे। टिल देन कीप स्माइलिंग, कीप लर्निंग। और अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।